हम जैसे ही अस्पताल पहुंचे वैसे ही एक व्यक्ति मिला। हम उनसे बात किए। ऐसे जांच के लिए बीपी ऊपी जांच करने के लिए आए। नहीं हुआ है और होगा नहीं होगा। फिर आगे बढ़े। पुरानी जर्जर भवन का गेट खुला मिला। अंदर पहुंचने पर भवन का छत काफी जर्जर दिखाई दिया। यहाँ रहना या बैठना जान का खतरा ही खतरा है। कभी भी दुर्घटनाएं घट सकती है। आप देख सकते हैं कि पुराना अस्पताल की बिल्डिंग जो छत है किस तरीके से यहाँ पर हम भी आगे बढ़े। एक कमरा दिखाई दी। उनसे एक व्यक्ति बैठा हुआ मिला। हम उनसे भी बात की। भवन तो पूरा जर्जर है, फिर भी कर ही रहे हैं। यहाँ दिया है तो किस पोस्ट में है? पुरुष परिवार काज करते हैं। देखिए उधर ऊपर हाँ गिर रहा है। इसको शिफ्ट करने कैसे कैसे ड्यूटी कर रहे हैं? अगर घटना घट जाएगी तो अब इसको शिफ्ट करने के लिए बोला गया है। शिफ्ट होगा कब होगा? आपके साथ जैसे कि हादसा हो जाएगा तो कोई जिम्मेवारी लेंगे आप? कहाँ कोई जिम्मेवारी कहाँ कोई लेगा? तो फिर इशू करके दिए हैं, लिख के दिए हैं? हाँ लिख के दिया हुआ है कि इस तरीके से मेरा बिल्डिंग है, इसमें दिया गया है कि इसको शिफ्ट करने के लिए ये बोला गया है। तो उसको अभी वहाँ वायरिंग सब हो रहा है। क्या मानते हैं इसमें? इसको तो शिफ्ट यहाँ तो काम करने लायक नहीं है। यही बिल्डिंग में पुराना है। तो आप देख सकते हैं हम पुराना अस्पताल पहुंचे हैं और आपको इस ऊपर छत दिखा देते हैं कि किस तरीके से प्लास्टर झड़ा हुआ है। बुंडू अनुमंडल अस्पताल की अगर बात की जाए तो दो अस्पताल है। एक नवाडी स्थित में एक अस्पताल है और एक बुंडू के में एक पुराना अस्पताल है, जहां पर कुछ साल पहले प्रभारी के द्वारा में यहाँ पर तालाबंदी कर दी गई थी। लेकिन ग्रामीणों का मांग था कि कहीं ना कहीं यहाँ पर खोल दिया जाए और फिर यहीं पर काम होगा। लेकिन यहीं पर एक कर्मी हैं जो ड्यूटी कर रहे हैं। अगर हादसा अगर इनके साथ में कभी हो जाती है तो शायद जिम्मेवार कौन होंगे, ये सवाल एक बहुत बड़ा बना हुआ है। पिछले दिनों हम यही देखते और सुनते थे कि अस्पताल की जर्जर भवन पर मरीजों की इलाज चल रही है। कभी भी दुर्घटनाएं घट सकती है। लेकिन अब डॉक्टर और अस्पताल कर्मी इसी जर्जर भवन पर अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं, हर दिन आ रहे हैं। लेकिन अब यह सवाल शायद लोग भूल गए हैं। जर्जर भवन पर मरीज ही नहीं बल्कि अस्पताल के कर्मी भी दुर्घटनाओं के शिकार हो सकते हैं। जर्जर भवन पर बैठे स्वास्थ्यकर्मी की घटनाएं अगर हो जाती है तो जिम्मेदारी किसकी होगी? इस सवाल का जवाब भी किसी के पास में नहीं है। जर्जर भवन की दुर्दशा देखकर मुझे भी डर लग रहा था। खबर बनाते वक्त कहीं मेरा ही खबर नहीं बन जाए। जितना जल्दी हो सके हम अस्पताल से निकलना ही सुरक्षित समझ रहे थे। जैसे ही हम जर्जर भवन से बाहर निकले वैसे ही फिर अस्पताल के एक भवन पहुंचे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है बाह्य रोगी विभाग, प्रातः 9 बजे से अपराह्न 3 बजे तक। बात करते हैं। आपका क्या नाम हुआ? जी मेरा नाम रीना देवी। आपका? मेरा नाम है बॉबी देवी। आपका? मेरा नाम अजय कुमार। हमको अभी जाना है जहाँ पर दवा उपलब्ध रहती है अस्पताल में। हाँ वहाँ पर हमको जाना है। तो ये दवा तो इस सामने में है आपका, जो हमारे फार्मासिस्ट है सूर्या जी, बस वही दवा वितरण करते हैं। हाँ यही आपको सामने में ही है, 5 कदम सामने में। संया साथियों से हम जाते हैं और हमको दिखाएंगे। आइए कि यहाँ पर जो अस्पताल में जो दवा उपलब्ध होती है, कोई मरीज आते हैं तो मरीज को यहाँ पर दवा दी जाती है। हम वहाँ पर हम पहुँच रहे हैं। यहाँ भी बातचीत हुई। फिर मुझे वही भवन जाना पड़ रहा है जहाँ से हम निकलकर बाहर आए थे। जर्जर भवन पर ही मरीजों को भी दवा मिलती है। डॉक्टर से दिखाने के बाद मरीजों को जर्जर भवन प्रवेश कर दवा लेना होता है। आप देख सकते हैं ये पुराना भवन है और ये पुराना भवन में ही शायद जो दवा जो उपलब्ध है यहीं पर होगा और हम यहीं से हम जाते हैं और देखने का प्रयास करेंगे। कहाँ है? नमस्ते। क्या नाम है आपका? सूर्य कुमार है। जो भवन है यहाँ पर, हमको लगता है कि भवन तो काफ़ी जर्जर हालत में है।
हाँ, ये तो जर्जर हालत में है। तो ऐसे में जैसे मान लिया जाए घटनाएं घट जाती है, आप रहते हैं सबसे अधिक, तो आपके साथ हो सकता है संभावना है, तो ऐसे हालात में जिम्मेवार कौन है? अब नया बिल्डिंग बन नहीं रहा है तो मजबूरी है यहाँ पे काम करने के लिए। बिल्डिंग तो है नहीं, यहाँ पे नहीं है, नया नहीं है। नया तो वहाँ बासिदा में बना है, पर वहाँ पे पूर्ण रूप से जा नहीं पा रहा है ये हॉस्पिटल। इस वजह से यहाँ पे हम लोग को कार्य करने के लिए बाध्य होना पड़ रहा है। कितना बजे से कितना बजे तक आप आते हैं? 9 बजे से 3 बजे तक। क्या क्या दवा रहती है? सारे दवा रहते हैं। सारे दवा रहते हैं। एंटी रेबीज है? हाँ, दिखाइए। वो फ्रिज में रखा हुआ है। फ्रिज में रखा हुआ है? यहीं पर है? हाँ, बगल में है। फ्रिज में रखा हुआ है? हाँ हाँ। बेडसिन सॉल टेबलेट? बेटनी सॉल नहीं है। नहीं है? नहीं। डेक्सोना? डेक्सोना है उधर। यहाँ वो नहीं है? इमरजेंसी ड्रग है, वो वहाँ पे रखा रहता है इमरजेंसी में। यहाँ नहीं है? नहीं, यहाँ पे नहीं। आई ड्रॉप? आई ड्रॉप है। देखिए। सिप्रोफ्लोक्सासिन है मेरे पास। सिप्रोफ्लोक्सासिन है? आई ड्रॉप है? हाँ हाँ। ईयर ड्रॉप है? ईयर ड्रॉप नहीं है अभी। नहीं है? नहीं। खांसी सिरप वाला दवा है? नहीं, उसके लिए टैबलेट वगैरह आता है, एंटीबायोटिक। हाँ, अभी है आपके पास? दिखाइए। वो सिप्रोफ्लोक्सासिन वगैरह चलता है, ये एजिथ्रोमाइसिन चलता है। ORS है? हाँ, ORS तो इसी मंथ में ख़त्म हुआ है। अच्छा, अभी नहीं है? नहीं, अभी नहीं है। तो क्या मानते हैं आप, ये तो दवा होना चाहिए? हाँ, होना चाहिए। क्यों नहीं है? अभी आएगा, 3-4 दिन में आ जाएगा। इसका गारंटी आप लेंगे हाँ, कि कोई है आपके साथ में जो इस तरीके से जो कहते होंगे कि 3-4 दिन में आएंगे? नहीं, वहाँ स्टोर में बात हुआ है तो ORS तो अभी शायद 3-4 दिन में बोले कि मिल जाएगा। ये जो हम जो दवा के बारे में हम जो बताया कि उपलब्ध रहना चाहिए अस्पताल में? हाँ हाँ, सारे दवा रहना चाहिए। क्यों नहीं है? सब रहता ही है, कभी कभी 2-4 दिन के लिए, 10 दिन के लिए समाप्त होता है, फिर तो आ ही जाता है। ये तो सरकारी अस्पताल है, उपलब्ध तो होना चाहिए। हाँ हाँ। 24 घंटा सेवा भी मिलती है। हाँ, मिलती है। तो फिर नहीं रहना कहीं ना कहीं, क्या मानते हैं इसको, लापरवाही कहाँ है आप? नहीं, कभी कभी यहाँ से डिमांड जाता है तो सप्लायर टाइम पे पहुँचा नहीं पाता है, इस वजह से भी लेट हो जाता है। ऐसा कोई ऐसा दिन गया है जो आप नहीं पहुँचे हैं? हाँ, कभी छुट्टी में रहते हैं तो नहीं आ पाते हैं, तो फ़ोन से छुट्टी लेते हैं या फिर आप यहाँ से कोई लिख के देते हैं कि आज हमको नहीं रहना है? हाँ, CL आकस्मिक अवकाश होता है तो वो परमिशन लेके अपना अवकाश में रहते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है दवा वितरण कक्ष, और हम यहाँ पर कई दवाओं का नाम लिए, लेकिन कुछ दवा उपलब्ध है, कुछ दवा उपलब्ध नहीं है। आप समझ सकते हैं कि बुंडू अनुमंडल रेफरल अस्पताल में सुविधा के नाम पर क्या है और क्या नहीं। मरीजों की हर समस्याएं में भीड़ तो लगती है और उस दौरान सवाल जवाब भी होता है। कुव्यवस्था को लेकर खूब खिंचाई भी होता है। इसलिए क्योंकि अस्पताल की हर सुविधा उपलब्ध होनी चाहिए, लेकिन व्यवस्था के नाम पर सिर्फ खानापूर्ति, नोटंकी ही देखा जा रहा है। तमाड़ विधानसभा क्षेत्र के विधायक विकास कुमार मुंडा दोबारा जीतकर विधानसभा पहुंचे हैं। जो अस्पताल में मैं अभी मौजूद हूं, इस अस्पताल में सटा हुआ ही तमाड़ विधानसभा क्षेत्र के विधायक विकास कुमार मुंडा का आवास है। बावजूद नजदीक अस्पताल की हालत देखकर तो दवा को लेकर जो भी हम सवाल पूछना जरूरी था, ताकि समझ सके यहाँ की सुविधा और व्यवस्था। हम फिर आगे बढ़े। हमारे साथ 2 दीदी थी, काफ़ी मदद की। हम जांच केंद्र जाने के लिए आगे बढ़े। तो वहीं पर जहाँ पर डॉक्टर रहते हैं वहीं पर न जांच होता है। तो कहाँ होती है? जैसे चलिए आइए। अभी हम जांच घर पहुँच रहे हैं। जांच घर अभी हम जाएंगे और वहाँ से भी हम जानने का प्रयास करेंगे आखिर किस तरीके से मरीज जाते हैं और क्या क्या जाँच यहाँ पर होती है। अभी हम पहुँचे हैं
जांच घर जहां पर लिखा हुआ है रक्त संग्रहण कक्ष, और यहीं से हम जानने का प्रयास करते हैं आखिर किस तरीके से जांच मरीजों के लिए होती है। डॉक्टर्स केंद्र टीबी के लिए बलगम की जांच एवं दवा मुफ्त में दी जाती है। जिला टीबी नियंत्रण का सोसाइटी। अब यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं और यहीं से आपको हम दिखाते हैं और डॉक्टर से बात करते हैं। डॉक्टर साहब, आपसे थोड़ा बात करना है। क्या नाम है आपका? मोहम्मद नसीम अंसारी। कब कब खुलती है? रोजाना 9:30 से 3 बजे तक। तो बंद हो गया तो? बंद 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 रहता है तो किसी कारण बस, जैसे स्टाफ नहीं, हम अकेले स्टाफ नहीं है तो यहाँ से छुट्टी लेकर हम लोग को जाना पड़ता है। स्टाफ की कमी के कारण यहाँ बंद हो रह पाता है। अभी जैसे टीबी की जो जांच होती है तो अभी 1 महीना में लगभग कितने लोग जांच कराए हैं? अभी तो इस महीना में 13 पेशेंट है। पैसा ली जाती है? पैसा कहाँ के लिए? फ्री होती है? फ्री होती है। पैसा कहाँ के लिए? सरकारी दवाई में पैसा का फ्री होती है। और क्या क्या जांच होती है? एक्सरे होता है, प्लास्टर? एक्सरे अभी तो वो मशीन डैमेज है। डैमेज है? हाँ, तो उसका नहीं हो रहा हो। अच्छा, शुगर बीपी जांच होती है? दूसरा साइड में होता है। दूसरा साइड में होता है। अच्छा, HIV? HIV वहीं होता है। कहीं आपके यहाँ क्या क्या होता है? सिर्फ वन? हाँ जी, एक टीबी का? जी। बाकी कुछ का नहीं होता है? बाकी यहाँ कुछ नहीं होता है। अच्छा। यहाँ टीबी का दवा दिया जाता है। हाँ। और टीबी का ही हाँ। मतलब ये करेगा, टीबी का काम हो रहा बाकी जैसे हम जो बात कर रहे थे जो जांच का, वो किधर जाएंगे हम? है। उस साइड में है। उस साइड में जाना बिल्डिंग है। में, हाँ। सिर्फ टीबी की ही जांच होती है और कुछ और भी यहाँ पर हैं जो इस तरीके से जांच घर बना हुआ है, वहाँ पर भी डॉक्टर हैं और हम वहाँ पर भी जाके हम मिलेंगे, डॉक्टर से बात करेंगे कि आखिरकार वहाँ की जो जांच होती है वो जांच किस तरीके से होती है, डॉक्टर कब आते हैं और यहाँ की जो व्यवस्था है। डॉक्टर साहब, आपसे एक और भी हम सवाल करना चाहते हैं इसमें, जैसे आपका जो टीबी के लिए जो टेस्ट होती है, जो सामग्री होना चाहिए उपलब्ध हो पाता है? हाँ, कुछ दिक्कत तो नहीं है? दिक्कत होता है होता लेकिन मतलब हम लोग मैनेज करके, जैसे मान लीजिए कि यहाँ ख़त्म हो गया तो दूसरा हॉस्पिटल से, मतलब जैसे सोनाहातू हम लोग का सेंटर है, 3 गो टी चलता है। अभी तो 3 गो टी नहीं है, 2 ही टी है। टी मतलब समझ रहे हो, एक मतलब क्या बोलते हैं ग्रुप, सोनाहातू और बुंडू एक है और तमाड़ अलग है। तो मान लीजिए यहाँ ख़त्म हो गया तो वहाँ से हम लोग इम्प्रूव करते हैं। अच्छा। यहाँ ख़त्म हो गया तो यहाँ से हम लोग इम्प्रूव करते हैं। इसे मैनेज करके जो दिक्कत होती है वो दिक्कत नहीं हो पाता है। लेकिन ये एक कहा जाती है अनुमंडल अस्पताल है, यहाँ तो इस तरीके से दिक्कत देखिए, अभी जिस तरह से यहाँ हॉस्पिटल है सर, उस तरह से इस तरह मतलब हॉस्पिटल को जर्जर हालत देख ही रहे हैं। हाँ, ये तो देखे हम। इस तरह से हॉस्पिटल में मैनेजमेंट देखिए, जो कि अभी ब्लड स्टोरेज है ये यहाँ रखा हुआ है, इसका यूज नहीं है। टीबी का काम हो रहा है ना। तो कहने का मतलब है कि सर यहाँ सफिशिएंट जगह नहीं। अच्छा अच्छा, मतलब लैब के लायक, ये लैब के लायक नहीं है। नहीं है, लेकिन हम लोग काम कर रहे हैं सर। अच्छा, काम कर रहे हैं। तो जो नया जो बना है अस्पताल, वहाँ हो जाने से पेशेंट को भी सुविधा होगा। अच्छा, फैसिलिटी भी मिलेगी, सारा कुछ मिलेगा। इसलिए कि एक जगह रहेगा ना सर, तो ठीक होगा। एक जगह रहेगा। हम मान लीजिए अभी पेशेंट को परेशानी क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि हम जांच कराएं, यहाँ तो फैसिलिटी नहीं है। सामान अगर हमारा घट गया तो वहाँ जाएंगे, यहाँ बंद हो जाएगा। अभी अगर हम सामान ग्लास से खरीद लेना हो तो वहाँ हमको जरूरत हो जाएगा ना। तो यहाँ हम अगर अकेले हैं तो वहाँ तो यहाँ तो बंद हो जाएगा, फिर पेशेंट को परेशानी है। माने आप मानते हैं कि आपका जिस तरीके से जो काम होता है उसमें भवन जो है सुविधा लायक नहीं है सर। अच्छा, आपका अच्छा भवन होना चाहिए। अच्छा भवन होना चाहिए, एक ही जगह हो, ठीक है। मतलब जैसे 1 साल के लिए वहीं शिफ्ट हो जाए, दूसरा साल ये बन के तैयार हो, यहाँ शिफ्ट हो जाए। माने दोनों जगह में थोड़ा सा समस्या है। एक जगह रहेगी तो अच्छा भी लगेगा। एक जगह रहने से पेशेंट को भी सुविधा होगा, डॉक्टर को भी सुविधा होगा, हम लोग को भी सुविधा होगा। यहाँ भी हम पहुंचकर बातें की। इसके बाद फिर हम एक और जांच केंद्र जाने लगे। चलिए वहाँ पर भी चलते हैं। कोई परेशानी तो नहीं ना है? नहीं। चलिए। इधर भी है क्या? अच्छा, तो आप लोग रोज आते हैं कि? रोज नहीं आते, सप्ताह में 1 दिन आते हैं। जैसे हम लोग को बीपी आते हैं। अच्छा, तो यहीं पर ड्यूटी होता है अस्पताल में? मतलब हम लोग को पर्ची बनाते हैं। मतलब रोज कोई न कोई आती है। अच्छा, जैसे कि आप लोग का जैसे आप लोग का काम क्या होता है? हम लोग को गांव में देखिए माँ और शिशु के विषय में काम रहता है गांव में।
जैसे टीकाकरण में हम लोग रहते हैं और यहाँ आते हैं तो यहाँ स्टाफ की कमी के कारण हम लोग यहाँ पर्ची बनाते हैं। तो अभी हम और एक जांच घर पहुंच रहे हैं, आपको हम दिखाते हैं कि यहाँ पर आखिरकार किस तरीके से सुविधा उपलब्ध है। ये नया भवन है ना। अच्छा, यहाँ पर भी जांच होती है। तो अभी हम पहुँचे हैं जहाँ पर बीपी, हालांकि यहाँ कुछ लिखा हुआ नहीं है, आपको हम दिखा रहे हैं कि कुछ लिखा हुआ तो है नहीं, लेकिन यहाँ पर डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि यहाँ पर कुछ जांच होती है। तो हम जानने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पर आखिरकार किस किस चीज़ों की जांच यहाँ पर होती है। डॉक्टर साहब नमस्ते। यहाँ बीपी, शुगर। क्या नाम हुआ डॉक्टर साहब? पहले तो आपका नाम डॉक्टर नहीं है, पैथोलॉजिस्ट टेक्नीशियन है, शफी अहमद है। अच्छा अच्छा, है ना। तो डॉक्टर साहब नहीं बैठते हैं क्या यहाँ? पैथोलॉजिस्ट का पोस्ट यहाँ नहीं है अनुमंडल में, वहाँ ओपीडी में, इमरजेंसी में बैठे हुए हैं। ओपीडी में डॉक्टर साहब ओपीडी। यहाँ एक अलग अलग यूनिट है जो जहाँ जांच होता है, या बीपी शुगर होता है, या आँख देखा जाता है। सब अलग अलग विभाग में जांच हो रहा है। अभी यहाँ क्या क्या जांच होती है? यहाँ हो रहा है बीपी, शुगर, हेमोग्लोबिन, ब्लड शुगर, HIV, मलेरिया, यूरिन, शुगर, ये सब होता है। कोरोना का होती है? हाँ, कोरोना का जांच वहाँ होता है। कहाँ होता है? बगल में। अच्छा, बगल में होता है। एक और लैब है। जैसे शुगर बीपी का जो जांच होती है, अभी तक अगर 1 महीना का हम आंकड़ा बता रहे हैं, तो 1 महीना में कभी कोई टेस्ट कराने के लिए पहुँचे हैं? कुछ के लिए आपका शुगर बीपी के लिए? हाँ, बहुत मरीज आए हैं। बहुत मरीज आए हैं ना? हाँ, बहुत पर डे 20, 25, 30, 40 ले लोग आते हैं। प्रतिदिन का सूची देखा जा सकता है। अच्छा, HIV टेस्ट होती है? हाँ, HIV भी होता है। अच्छा डॉक्टर, ANC वगैरह जो केस आता है सबका HIV, हेमोग्लोबिन, अच्छा, सब किया जाता है। अच्छा, हेपाटाइटिस का होती है? हेपाटाइटिस नहीं होता। तो फिर इस जगह अगर कोई हेपाटाइटिस के लिए कोई टेस्ट कराना चाहते हैं तो उनको कहाँ जाना पड़ेगा? हेपाटाइटिस की सहूलत यहाँ नहीं है। अच्छा, नहीं है। यहाँ से बात करके निकले और फिर कोरोना जांच केंद्र के लिए आगे बढ़े। नहीं, कोरोना इधर बगल वाला के रूम में होता है। बगल वाला में? हाँ, जहाँ हम लोग बैठे थे ना, उससे बगल। तो चलिए, कुछ और भी जांच का केंद्र है, वहाँ पर भी आपको हम ले जाते हैं, वहाँ पर दिखाने का प्रयास करेंगे। कोरोना टेस्ट केंद्र अभी हम पहुँचे हैं और यहाँ पर हम डॉक्टर साहब से मिलते हैं। डॉक्टर साहब नहीं हैं, थोड़ा बात करना है। क्या नाम हुआ आपका? मेरा महेश कुमार। डॉक्टर साहब नहीं आते हैं यहाँ? डॉक्टर साहब कम नहीं है, तो खाली कोविड जांच होता है। कोविड जांच होता है? क्या टेस्ट आ रहा है? टेस्ट तो नहीं, 1 आध आता है अभी, तो बहुत कम। अच्छा, तो कोरोना के लिए क्या चार्ज है? फ्री है कि पैसा? फ्री है। अभी तक 1 महीना का अगर अंतराल का अगर हम बात करें तो अभी तक कितना टेस्ट ऐसा पहुंचा है? टेस्ट तो करीब हम लोग अभी डेली अभी 5, 10 को 15 को ऐसे रिपोर्ट जा रहा है। अच्छा, जैसे अभी मान लीजिए कोई टेस्ट कराने के लिए पहुंचते हैं तो उनको क्या करना होता है? उनको खिड़की में नाम लिखाना है और सैंपल देना है, बस। सैंपल देना है? हाँ। और इसका जो परिणाम है, उसका जो रिजल्ट है, कब तक मिलता है? वो तो रिजल्ट आपका मोबाइल में मैसेज चला जाता है। कितना दिन में मिलता है लगभग? दूसरा दिन। मैंने आज करेंगे तो कल मिल जाना? कल मैसेज चला जाएगा। वो तो जिला से भेजता है, हम लोग जिला से भेजते हैं? हम लोग रिपोर्ट भेज देते हैं उसका। आज कोरोना टेस्ट के लिए कोई आए हैं? बस 1 जन। 1 जन? कल आए थे? हाँ, कल भी आए थे। डेली आते हैं, हम लोग जिला में रिपोर्ट भेज देते हैं। जिला में रिपोर्ट भेज देते हैं? हाँ, बस। तो कोरोना टेस्ट अभी तो बहुत कम हो रहा है। हाँ, अभी 5 गो 10 गो वैसे ही हो रहा है। तो डॉक्टर साहब यहाँ पर नहीं रहते हैं? यहाँ सिर्फ यहाँ पर डॉक्टर साहब है नहीं, उधर बैठते हैं पीछे उधर। अच्छा, कोरोना जो जांच हो रही है कितना दिन से हो रही है लगभग? ये तो आपका करीब हो गया, शुरू से ही हो रहा जांच। शुरू से ही हो रहा है? हाँ, शुरू से ही हो रहा है। पर डे हो रहा जांच। क्या नाम है आपका? असित चेल। क्या करना है? कोरोना जांच कर रहा है, वो बोला है। अच्छा, कौन? हाँ, मैडम। अच्छा मैडम, तो कहाँ से हैं आप? हम बुंडू से आए। तो मास्क लगाना चाहिए जब आपका कोरोना टेस्ट कराने आ रहे हैं, तो कम से कम मास्क तो पहनना गंदा हो गया ना, उसको रख दिए हैं। बासी हो गया है, आज नए साबुन दिए से कल। अच्छा, इसके लिए घर में छोड़ दिए उसको। हाँ, नहीं, इस तरीके से अगर कोरोना टेस्ट कराना है आपको तो कम से कम मास्क लगा के चलिए तो अच्छा रहेगा ना, सबके लिए अच्छा रहेगा। हाँ, लगा के आएंगे।
है। से टेस्ट कराने के लिए कोई पैसा वैसा तो नहीं ना ली जा रही है? नहीं, पैसा तो नहीं ले जाएंगे। आप लीजिएगा क्या? हम नहीं, लोग तो ही चेकिंग पूछने आ रहे हैं। आपका ही है ना। नहीं, हम तो नहीं करेंगे, हम तो पूछने आए हैं, पूछने आए, जानने आए, समझने आए हैं नहीं, कि आप लोग के साथ किस तरीके से अस्पताल प्रबंधक के साथ कोरोना टेस्ट का चार्ज लगता है क्या बोल रहे हैं? हाँ वही पूछ रहे हैं। अभी जो रसीद वसीद कटवाया तो कोई पैसा उससे लिया गया है? नहीं फ्री है ना? फ्री है। हाँ, तो वही चीज़ हम सरकारी अस्पताल में पैसा तो नहीं लिया जाता कोई है। दिक्कत नहीं ना है? नहीं, दिक्कत नहीं। यहाँ बात होने के बाद एक युवती अस्पताल में इधर उधर हो रही थी। क्या नाम है आपका? जी, मेरा राधिका कुमारी। कहाँ से हैं? मैं सरगया से हूँ। सरगया से हैं। जी। आज अस्पताल पहुँचना हुआ, क्यों? एक्चुअली हमको यहाँ से क्या बोलते हैं कुछ वेरीफाई करवाना था। अच्छा। लाइसेंस के लिए, उसी के लिए आई हूँ। तो हो गया? हाँ जी, यहाँ पे तो हो गया, पर अभी उधर जाना है। अच्छा, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया? प्रॉब्लम तो अभी तक सॉल्व नहीं हुआ है, अभी तो आधा अधूरा काम हुआ है, सॉल्व तो नहीं हुआ है। कल एक्चुअली बोल रहे थे कि यहाँ पे साइन हम लोग नहीं करते हैं। चलिए आइए, हम दिखाते हैं। आइए मेरे साथ, आइए मेरे साथ। क्या होता है? यहाँ नहीं होता है बोलता है, यहाँ नहीं होता है, फिर आप लोग वहाँ जाइए, वहाँ जाते हैं तो बोल रहे हैं कि वहाँ नहीं, यहाँ आइए। क्या चीज़ के लिए है? वो ड्राइविंग लाइसेंस के लिए। अच्छा, कल आए थे, फिर दोबारा आज आए हैं, क्या कि जरूरी है। अभी तो हो रहा है? हाँ, अभी तो हो रहा है। तो टेस्ट करा के आइए, उधर बैठे नहीं, तो ये जांच नहीं कराई होगी, इसलिए बोला गया होगा कि नहीं होगा जांच कराने के लिए। नहीं, मेरे को कल बोला गया कि यहाँ पे नहीं होता है, वहाँ पे होता है। और हमारे साथ में 2 डॉक्टर हैं, उनसे हम बात करते हैं। ये डॉक्टर मधु। आपका मैडम? डॉक्टर संचित। यहाँ अभी कितने डॉक्टर हैं पुराना अस्पताल में? पुराना अस्पताल में तो अभी हम ही काम कर रहे हैं। अच्छा, अकेले? हाँ। तो अकेले जैसे काम कर रहे हैं तो एक डॉक्टर हैं, तो मान लिया जाए अभी आज का आप यहाँ पर ड्यूटी किए, फिर कल कौन करेंगे? कल भी यहाँ ओपीडी हम ही करेंगे। ओपीडी आप ही करेंगे? 9 बजे से 3 बजे तक। तो संभव हो पा रहा है अकेले? हाँ, ड्यूटी है तो करना ही है। तो जिस तरीके से अभी सरकार की तरफ से जो डॉक्टरों की बहाली हुई है, उसमें से अभी कोई डॉक्टर यहाँ पर आए हैं अस्पताल? इसके बारे में तो हम सही से नहीं बता पाएंगे, क्योंकि ऑफिस से पूछना पड़ेगा ना, प्रभारी सर से पूछना पड़ेगा, क्योंकि ज्वाइनिंग तो फिर वहाँ ऑफिस में ही होगा ना। तो कोई नए डॉक्टर आए हैं कि नहीं आए हैं वो तो हम नहीं पता। लगता है कि आपका भी शायद साल भर से अधिक हो गया अस्पताल में? हाँ, साल भर से तो ऊपर ही हो गया। यहाँ पर अगर बात की जाए तो यहाँ की जो व्यवस्था जो होती है अस्पताल की, आपको क्या लगा आने के बाद? देखिए, यहाँ पे तो है कि अस्पताल जैसे 2 जगह चलता है ना, तो थोड़ा तो परेशानी है, सभी को परेशानी है, डॉक्टर्स को भी है, स्टाफ को भी है, क्योंकि दोनों जगह देखना पड़ता है और दोनों का कमी है। जैसे स्टाफ का भी कमी है, डॉक्टर्स का भी कमी है। और बीच में जैसे हम लोग उधर कोविड ड्यूटी में चले गए थे तो उस समय ज़्यादा परेशानी हो रहा था। क्या मानते हैं जो डॉक्टर की कमी है उसको दूर किया जाना चाहिए? हाँ, बिल्कुल दूर किया जाना चाहिए। उसी में परेशानी जो भी होती है नहीं, मतलब ये स्टाफ की भी जो कमी है उसको भी दूर किया जाना चाहिए। उसको भी दूर किया जाना चाहिए। अच्छा, जैसे 2 अस्पताल चलती है बुंडू में, तो वैसे में क्या लगता है, एक जगह चलना चाहिए कि 2 जगह चलने से ज़्यादा अच्छे ढंग से चल पाएगा? अच्छा, तो जैसे आप अकेले हैं तो हमको लगता है कि कहीं ना कहीं छुट्टी भी डॉक्टर की होती है, तो वैसे में आपका छुट्टी जो वो होना चाहिए, तो क्या आपको लगता है कि छुट्टी मिल पा रहा है या फिर ऐसे ही अभी चला रहे हैं? अभी तो जैसे कि डॉक्टर्स की कमी है, इसलिए थोड़ा छुट्टी लेने में परेशानी होता है, क्योंकि हम लोगों का
छुट्टी ऐसे सैंक्शन नहीं होता है। जब आप एप्लीकेशन दीजिएगा तो उसमें जब तक दूसरे डॉक्टर आपकी ड्यूटी करने के लिए सहमत नहीं होंगे तो छुट्टी नहीं मिलता है। सहमत करने के लिए कोई तैयार है तब छुट्टी मिल जाती है। कहीं ना कहीं जो कमी है अस्पताल में डॉक्टरों की, उनको दूर किया जाए तो हो सकता है बहुत सारी मरीजों जो आते हैं, पेशेंट जो आते हैं अस्पताल में, सुचारू रूप से काम भी हो पाएगी और जो समस्याएं जो आते रहती है बीच में वो भी शायद नहीं होगी। तो यहाँ पर जो डॉक्टर यहाँ पर जो रह रहे हैं कहीं ना कहीं अकेले काफ़ी ड्यूटी करना भी पड़ रहा है, और करें तो क्या करें, मजबूरी है, सरकार का ड्यूटी है, उनको जहाँ पर जिम्मेदारी मिलती है करते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं इन लोगों का परेशानी भी इस बात को लेकर है कि काफ़ी जो समस्याएं होती है इन लोगों को जूझना भी पड़ता है। सामने आता है कि कहीं ना कहीं पेशेंट के साथ कोई इस तरीके से हो गया तो कुछ भीड़ भी आती है, लेकिन उसके बाद में जो अस्पताल की जो समस्या है कोई देखने के लिए नहीं आते हैं। तो हम इस बात को लेकर हम आपसे जिक्र कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं जो जिम्मेदार अधिकारी पदाधिकारी या नेता हैं अगर समय समय पर अस्पताल का विजिट करेंगे तो कई समस्याएं उनको देखने को मिलेगा, और उन समस्याओं को अगर दूर करेंगे तो शायद अस्पताल सुचारू रूप से चलेगी। युवती की काम बन गई और अस्पताल से निकल गई। इसके बाद हम अस्पताल में मौजूद डॉक्टर से बात किए। इसके बाद यहाँ से हम निकल गए। एक अस्पताल कर्मी से मुलाकात हुई, उनसे भी हम बात की। देख सकते हैं कि यहाँ जो अस्पताल में हम जो पहुँचे हैं, यहाँ पर एक सफाई कर्मी एक महिला है, और कहीं ना कहीं इनके साथ हम बात किए तो हमको लगा कि इनसे हम बात एक बार कर लेंगे। क्या नाम है आपका? ओहिला देवी। ओहिला देवी, हाँ। कहाँ के रहने वाले हैं? सुमंडी का। सुमंडी। हाँ। सुबह कितना बजे पहुँचते हैं? 9 बजे से 9 बजे से 3 बजे तो दिल्ली करना पड़ता है। निकले हैं इसलिए छुट्टी उट्टी भी नहीं मिलता है। यहीं रहते हैं फिर भी करना पड़ता है। डेली करना पड़ता है अकेले। परेशानी क्या है? परेशानी सब तरफ करना पड़ता है, यहाँ बहुत काम है इसलिए सब तरफ करना पड़ता है अकेले। परेशानी है। तो आपके साथ जिस तरीके से जो काम करते थे और भी सफाई कर्मी थे, उन लोग कहाँ हैं? उन लोग वहाँ चल गया था, आधा हटाया गया है, तो यहाँ भी दिया जाए। तो क्या आपका क्या कहना है? यहाँ भी दिया जाए सफाई कर्मी को हमारा साथ। हम अकेले कितना संभालेंगे। अच्छा, किस कारणों से उन लोग को हटा दिया गया? तो उन लोग को तो ही उधरे से ठेकेदार हट रहा है। उन लोग से अभी संपर्क होता है? होता है। क्या बताते क्या है? बोलते हैं अकेले तकलीफ हो रहा है आइए बोल के, तो उधर से भेजेगा तब न हम लोग यहाँ लौटेंगे बोल रहा है। वो लोग भी पारिवारिक थे या फिर ऐसे? हाँ, पारिवारिक क्या है। अच्छा नहीं लगता है, सब तरफ अकेले कोई नहीं रहने से तो सब तरफ यही काम हो रहा है। पुराना हॉस्पिटल में ही सब जांच ऊँच सब हो रहा है। खून जांच, ये जांच, कोरोना जांच, पेशेंट देख रहा है, सब यही हो रहा है। तो क्या मानते हैं, एक जगह होना चाहिए अस्पताल की 2 जगह ठीक चल रहा है अभी? स्टाफ होने से तो 2 जगह चलेगा, स्टाफ चाहिए। स्टाफ अभी नहीं है। हाँ, सबका परेशानी है। सबका परेशानी है। यहाँ का स्टाफ है वहाँ ले गया है तो यहाँ ही दिक्कत हो रहा है ज़्यादा। यहाँ के लिए दिया जाए। तो आप देख सकते हैं कि डॉक्टर से लेके यहाँ अस्पताल का साफ सफाई देखरेख करने वाले तक का यहाँ पर परेशानी है। कहीं ना कहीं 2 अस्पताल जैसे ही बन गया वैसे ही परेशानी हो गया। हालांकि लोगों की पहले मांग थी कि कहीं ना कहीं अस्पताल बन जाए, लेकिन अस्पताल जैसे ही बन गया है वैसे ही यहाँ के लोगों का कहना है कि अब 2 जगह में अस्पताल चले। अगर 2 जगह में अस्पताल चल रहा है तो यहाँ पर डॉक्टर की कमी है, झाड़ू मारने वालों की, सफाई कर्मियों की कमी है। यहाँ पर सारी तरीके से अगर सुविधा अगर उपलब्ध कराया जाए तो सभी यहाँ पर जिस
जिस तरीके से जो हम रिपोर्ट इकट्ठा किए उसमें सबका कहना है कि एक जगह अस्पताल चले तो शायद यहाँ की पब्लिक जो है यहाँ सुविधा यहाँ पर मिल पाएगी, और उस सुविधाओं को लेकर किसी प्रकार की जो भीड़ बीच में आती है, कभी कभार कोई मरीजों के साथ जिस तरीके से जो होता है उस तरीके से जो भीड़ यहाँ पर आके जिस तरीके से जो किया जाता है, शायद एक जगह अस्पताल चले तो ये भीड़ जो इंतज़ार जो होता है कि आ जाएगा काल आएगा वो शायद नहीं होगा। इसी बीच दो लोग अस्पताल पहुंचकर इधर उधर घूम रहे थे। दोनों पति पत्नी थी और आंख दिखाने के लिए डॉक्टर को खोज रहे थे। इन लोगों ने हमसे सहयोग मांगा। तो क्या है बेटा? आँख क्या? आँख ऑपरेशन हो न तनिक दर्द देते अच्छा से जले तनिक এখন হুঙা যায় রে বাসিদা হুঙা লাগ হুঙা বাসিদা नहीं जानी तो है डॉक्टर कहिए के कहते तोरे हुआ जवाब होता हमरे कोबो नहीं यही पूछ जैसे तो रांची हो ही तो उतरा दूर गरीब लोग के करब तो कहां लोग जाई को नहीं तो कहां वो लोग जांच करवावा कर देबन सरकार। तो एक बार आई जांच करवाए है तोरे? हां ऑपरेशन होई हमरे ओ जे में देखा। अच्छा तो आज तोरे देखा करे के यहाँ आया? हां देखो कैसन होता तनिक दर्द करते कहत है। तो हुआ तोरे का रकम जा रहा हुंदे रहत रही है खाना हुंदे के लोग गेलन खाना गेली हुंदे तो हुआ जाले बस एकन डॉक्टर लका कहलन इटा माने कागज तो दिखाई देबा जहां तोरे के तनिक चेक करवाबा बाद चेक करवाबा कहलन जहां तोरे के सरकारी हॉस्पिटल तोरे कागज दिखाई देबा अपने तोरे के दवाई तो दे चश्मा हुई बोई कहलन। लेकिन तोरे यहां आला हां हमरा आउ बासिदा तैयारी तो हुआ डॉक्टर कोन यहां है कहलन से कने हिंदे पीछा कर ली तखन तोरे घूर बुल्ला हेंदे ओने अस्पताल ले तो कहां मिल लोग डॉक्टर नहीं हैं कि तोरे खोज नहीं खानो का खोज जी गोटाई खोज जा हां हुआ जाय रही हुआ गेली और हुआ ले कारो कोई देले ना रो यहां आली यहां आला। हां तो आप देख सकते हैं कि जो डॉक्टर हैं नेत्र डॉक्टर हैं, हम थोड़ा जानने का प्रयास करते हैं। मेरे पास कुछ है, कौन सा डॉक्टर है? बुधराम हेरेंज और सदानंद महतो, ये नेत्र वाले डॉक्टर हैं। इनसे हम अभी जाते हैं। तो चला तोरे के लेगो तुम हैं आवा डॉक्टर के पास आवा। तो पहिल तोरे कहाँ यहाँ करवा रहा? पिस्का मोड़ है। तो पैसा उसा लाइक रहे हुआ ना? फ्री एक पैसा नहीं। ओकरे गाड़ी आन रख ओकरे गाड़ी लगलो ओकरे गाड़ी है। तो बढ़िया सुविधा पाए रहा। हां जाए खने तो पारी तो एखन तो लगी एखन तो नहीं लगी एखन अपन पैसा ही जाए। हां तू लगबो करलो खा पिया दे। हां तो कैसन जीवन यापन कैसन चलेला? एखन तो ठीक ही देखो तन देखे तो, लेकिन एक पर दर्द करते हटकर चलते ही नहीं। जीवन यापन ला कैसन है ला? खेती बाड़ी तो कहाँ हमारे खेती बाड़ी हो नहीं के 10-5 पहिला कहे तो उटा का खेती को बा। अच्छा एक काट के नहीं हुई एक खड़ी के। अच्छा दुई भाई आई एक खड़ी जमीन है हमरा कोई देती खाटा खाटी सेटा कर मोरा है 2 टाकेटा एबार कोतरा बांट होबेन लगे तो 1 टाका हमरे एकदम सीधा सीधी कोई देती ऐसा तो लिखाइला हमरे भूमि में। आवा तो हियाँ आए रहा तोरे? हियाँ एको बार नहीं आए। तो तोरे तो घूर बुलवा तबे न? हां तो हमरे लगे बूढ़ा लोग एरकम जानबो नहीं करेला। तोरे कोहाला कि हमरे के माने अस्पताल हेल्प नहीं मिलेला कोहाला? नहीं तो लेकिन एक बार जानबी कोले आदि न हैं जानबी कोले एक बार आदि तारो आरे न आरो एक लगे तो पता लग आवा हेंदे आवा। तोरे डरा वाला का है? इगला सब अपनी ना आदमी के हैं डर लगेला। अब कोई देती तोरे के हुआ होई गेली न से ना समाज के केन बे हो सब डॉक्टर ला है डर लगेला? एखन तो नहीं लगेला। एखन तो भटियाली एखन हो कोने बहराई देले ना कुछ तो नहीं डराली। और पहिल तो कोबो नहीं होई बाबा इगला कोबो नहीं जान रे ऐसा कोन भीतरात के ऑपरेशन करे लगत के एकदम गोड़ हाथ लुबधु हो गेलो डरे ठोक करो तो इसको हाथ सिस्टर निकला भीतरात के। तो हमरे को ठोक नहीं तो मुंह ही नहीं चला तो एकदम गोड़ हाथ एकदम लूज हो गेल तो ले तोर कागज डॉक्टर के दे छो। आइए हम दिखाते हैं डॉक्टर साहब के पास पहुंचे हैं। ये मोतियाबिंद का ऑपरेशन कराए हैं रांची में। लग रहा है कब कराए हैं? 25/11/2020 को 24 को ऑपरेशन हुआ है इनका 24/12 को।
हम लोग के यहाँ भी ऑपरेशन होता है बुंडू हॉस्पिटल में, आपको नहीं पता था? तब आप रांची गए हैं, यहाँ तो आप ही का भाषा बोलने वाला सब आदमी है। तो अभी एखन का समस्या है? এখন তো রাত ফুল লেগেছে এটাও টুইট अच्छा। ইগলা তো অনেক দুখায় না। अच्छा हाँ इगला बाकी दुखाए देखने में कोई दिक्कत नहीं ना? हाँ देखे तो देखिला तो अनेक रकमई रचे के एखन के तोरे का माने का एखन तोरे यहाँ आया का कोहे आया? हमरे होटाई कहती এখন ई दुकान टकेरटा और ये चश्मा। अच्छा अच्छा। डॉक्टर साहब मिलता है ये सब क्या? हाँ चश्मा तो नहीं मिलता है यहाँ से। हाँ। हम लोग जो भी दवा यहाँ उपलब्ध है वो दे देंगे, बाकी चश्मा का पावर जरूर लिख देंगे ताकि ये बना लेंगे, ठीक है? नहीं, यहाँ से चश्मा नहीं मिलता है सरकार आपका से। पूरा नाम क्या हुआ डॉक्टर? मेरा सदानंद महतो नाम हुआ। अच्छा ऐसे हम लोग का करीब करीब दूसरे जगह ड्यूटी नहीं रहा, तो पर डे आते हैं। पर डे आते हैं? पर डे आते हैं, संडे छोड़ के। तो ड्यूटी कैसे होता है जब यहाँ पर? जैसे ड्यूटी करने, जैसे कल हम बड़ी लेट से आए, सिविल सर्जन ऑफिस से फोन आया, तो वहाँ का जो लड़का था वो बीमार, कोरोना हो गया है उसको, तो कल चल गए हम CS ऑफिस। तो फिर हम 2 बजे 2:30 बजे आसपास यहाँ पहुँचे। अच्छा इसलिए करीब करीब पर डे ही ड्यूटी रहता है। जैसे ऑपरेशन रह गया तो फिर हम लोग वहाँ फंस जाते हैं, तो उस स्थिति में यहाँ नहीं आ पाते हैं, तो फिर यहाँ से जो भी जरूरी वाला पेशेंट रहता है वहीं आता है, तो वहाँ भी हम लोग देख लेते हैं, नहीं तो दूसरे दिन फिर बुला लेते हैं। इसी तरह से ड्यूटी चलता है। अच्छा बाकी हम लोग अभी ऑपरेशन भी शुरू करवाए हैं, वहाँ आयुष्मान भारत से भी हो रहा है, नॉर्मल से भी हो रहा है, और अच्छा रिस्पॉन्स है। ये जैसे नेत्र वाला जो मरीज आते हैं, जैसे महीने में लगभग कितना आते होंगे ऐसे मरीज? एवरेज महीना में अभी पिछला महीना का बता रहे हैं 202 पेशेंट हम लोग का आए थे, मतलब एवरेज 8 से 10 का चल रहा है। कभी कभी जैसे 14 हो चुका है, हाँ हाँ 14 पेशेंट हो चुका है अभी तक। तो एवरेज 8 से 10 का पेशेंट अभी आ रहा है। 200 कभी 250 भी हो जाता है, लेकिन एवरेज 8 से 10 पेशेंट आते हैं। अच्छा उसमें से 1-2 मोतियाबिंद रहता है, जिसको हम लोग सेलेक्ट करके सारा टेस्ट करा के डेट देते हैं। कोशिश कर रहे हैं कि भाई रांची जिला में सबसे ज़्यादा ऑपरेशन बुंडू में हो, उसके लिए बहुत लोगों का सहयोग भी लेते हैं। आप लोग भी सहयोग कीजिए, इसको प्रचार करिए कि यहाँ पर सर्जरी हो रहा है, सही बात, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आदमी को लाभ मिले। इसका आयुष्मान का भी लाभ मिले। आयुष्मान भी चालू हो गया है, जिसमें आपको 5,000-6,000 का सर्जरी मरीज को फ्री में हो जाएगा। तो डॉक्टर साहब कहते कैसन कहते इमने ना हाँ इमने कैसन कहला हिंदी में हमरे और नहीं बुझिला। अच्छा हाँ ऐसे कथा जानिला। हाँ ऐसे नहीं कहा। हाँ और में ना हुआ कथा कहे नहीं कहे। तो डॉक्टर साहब से हम बात कर रहे थे। डॉक्टर साहब का सोच और विचार काफ़ी अच्छा लगा। डॉक्टर साहब का कहना है कि कहीं ना कहीं जिस तरीके से हम जिस पोस्ट में हैं, लोगों के साथ में जो काम जो करना होता है अच्छा लगता है। इसी तरीके से आपको हम दिखाते रहेंगे। तब तक हम लेते हैं विदा। नमस्ते।